खांसी दो तरह की होती है, वेट और ड्राई। ड्राई खांसी में गला खुश्क हो जाता है, आवाज़ बारिश ही हो जाती है, लेकिन बलगम नहीं होता। अगर आपको इसमें सुकून चाहिए तो यूज़ करें ड्राई कफ सिरप जैसे कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। और वेट कफ में बलगम होता है और बॉडी उसको निकालना चाहती है तो उसे रोकिए मत और निकलने दीजिए। वेट कफ में बलगम होता है और वेट कफ में हम एक्सपेक्टोरेंट सिरप यूज़ करते हैं जैसे कि म्यूकोनिल, जिसके जरिए हम बलगम को निकालते हैं बॉडी से। ज़्यादा पानी पीना, स्टीम्स लेना दोनों खांसियों में फ़ायदा देता है। और जैसे कि चाय पीना, गर्म दूध पीना, अंडे वाला दूध पीना, कहवा इस्तेमाल करना, ये सब कुछ दोनों ही खांसियों में फायदेमंद होता है। अगर खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा हो, बुखार, खून या सांस का मसला हो तो फिर डॉक्टर से मशवरा कीजिए और हर दवाई को खुद इस्तेमाल नहीं करते, ज़रूर डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करते हैं।